પેલેથી જ રજા મંજૂર કરાવેલી કોઈને દવાખાના નું કરી કોઈ કામ હતા પણ આજે અમારી સામાન્ય સભામાં બજેટ રજૂ કરવામાં આવ્યું અને બહુ સારા માહોલમાં બજેટ રજૂ થયું અને જે સભ્યશ્રીના મુદ્દાઓ હતા એ જે તે શાખા અધિકારીઓને રજૂઆતો કરવામાં આવી અને એને યોગ્ય જવાબ મળ્યો છે અને યોગ્ય નિરાકરણ થયું છે એટલે આજની જે સભા છે એ સામાન્ય રીતે સારા માહોલમાં થઈ શકી છે બજેટ નો નિર્ણય તો શું નિર્ણય બજેટ મંજૂર થયું ના મંજૂર

सभा तो में तो तो हाजिर नहीं सत्र में सत्री रीते हाजर नहीं दिया आज हमारी सामान्य सभा की बजट की मीटिंग थी लिए मीटिंग था जो कि 24 तारीख को थी वो किन कारणों से मुलतवी रखा गया था और आज उसकी मीटिंग था तो संख्या पत्रक से आपको जानकारी मिल जाएगा आ, तो मीटिंग हुआ अभी तो वो वो तो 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 उसमें सभ्य ही आ सकते है ना कोई भी मान लीजिए आप पार्लियामेंट हो चाहे ल, अपनी स्टेट लेजिस्लेचर हो विधानसभा हो उसमें ऐसा नहीं होता की सभ्य की जगह पे कोई और बैठता है तो वैसा ही सेम दुगवाई जिला पंचायत के लिए या फिर इवन ग्राम पंचायत तक यही जोगवाई होती है कि आ, ऐसा कोई उनके वती नहीं बैठेगा तो थोड़ा ये मे भी शायद यहाँ पे कुछ प्रथा चलती होगी तो हमने पिछले एक डेढ़ साल से प्रयास कर रहे थे सवा साल से कि जो मेंबर है वही बैठे क्योंकि सरकार का जो हेतु है कि महिलाओं का उत्थान हो और महिलाओं का सशक्तिकरण हो अगर वो आएंगे ही नहीं तो उनका फिर होगा कैसे मतलब तो उसके ध्यान में रखते हुए और जो रूल्स हैं तो हमने कुछ ऐसा है नहीं है कि नया किया है आ, रूल्स के हिसाब से जो रूल है उन्हीं को रिपीट ही है सर कोई है और जो, की आती है तो हमने सभी को इसीलिए मार्गदर्शन दिया है की जो मेम्बर्स है वो जो चेयरमैन है वो खुद ही अपनी सीट पे बैठे बाकी उससे क्या है की जो एक संस्थागत व्यवस्था है सरकार ने किया हुआ है और जो कायदा में व्यवस्था है वो व्यवस्था के अनुरूप भी कार्यवाही होनी चाहिए नहीं तो फिर इसका नुकसान संस्था को भी होता है और जो पद की गरिमा है उसको भी पहुंचती है तो इसके लिए हमने बड़ा पूर्वक पिछले तीन चार समान सभा से सभी को हम ये बात का मैसेज देते हैं और लिखित में भी सभी को जो कायदा की जोगवाई है उसका जान भी